तो ये हार्मर की एयर राइफल्स है जो आपको हमारे यहाँ मिल जाएंगी अवेलेबल। जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, मैग्नम 350 नेशनल 350 मैग्नम, और ये हिकुरेंस एक्सट्रीम, और ये आपका टोर्नाडो मॉडल है। ये भी अब आपको हमारे यहाँ मिल जाएगा टोर्नाडो मॉडल। तो मतलब आपको हार्मर की सभी तरह की ये राइफ़ल्स आपको हमारे यहाँ मिल जाएंगी और बेस्ट प्राइस में आपको मिल जाएंगी। ओके फ्रेंड्स, आपको जो भी इंक्वायरी आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं दिए हुए नंबर पे।